दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि चाइना का चुंगचिंग शहर जितना डेवलप है उतना ही अनोखा भी है। जहां आम तौर पर एक इमारत की नींव रखने में हफ्तों का समय लग जाता है, वहीं चुंगचिंग शहर ने सिर्फ 2 घंटे 8 मिनट में 10 मंजिला इमारत बनाकर पूरी दुनिया को चौंका दिया। और तो और यहाँ के मॉडर्न रोड इतने कॉम्प्लिकेटेड है कि अगर आपने एक भी रॉन्ग टर्न ले लिया तो दोबारा रास्ता समझने में खुद गूगल मैप को भी चक्कर आने लगता है। यहाँ के रोड डिवाइडर कभी फिक्स नहीं होते। जिस रोड पर ज्यादा ट्रैफिक होता है उस तरफ के रोड को भी चौड़ा किया जा सकता है। चाइना के इस शहर में आपको कहीं बिल्डिंग के ऊपर पेट्रोल पंप देखने को मिलेगा तो कहीं बिल्डिंग के अंदर से निकलती हुई मेट्रो, और यहाँ ग्राउंड फ्लोर जैसा दिखने वाला माहौल में आपको अचानक से एहसास होगा कि आप ग्राउंड फ्लोर पर नहीं बल्कि 28 मंजिला बिल्डिंग के ऊपर खड़े हैं।